कठुआ पुलिस और एक्साइज डिपार्टमेंट की एक बहुत ही बढ़िया कोऑपरेशन चल रही है। हम कंधे से कंधा मिलाकर काम कर रहे हैं। इसी इन्फॉर्मेशन शेयरिंग और कोऑपरेशन का नतीजा है कि हम रिसेंट पास्ट में आपने देखा होगा कि बड़े बड़े स्मगलिंग के अटैम्प्ट्स को हमने नाकाम किया। इसी के तहत कल एक गाड़ी पकड़ी गई है जिसमें कोडिन फॉस्फेट नाम का एक ड्रग, जो एक सेडेटिव है और एक बैन ड्रग है, उसका एक बहुत बड़ा कंसाइनमेंट हमारी पकड़ में आया है। इसमें लगभग 120 केसेस थे जिसमें 15,600 बोतलें इस ड्रग की पाई गई हैं। तो ये वही ड्रग है जिसको हम कोरस के नाम से भी जानते हैं। इनकी दोनों की सेम केमिकल कंपोजिशन है। ये एक बैन ड्रग है और ये नशे के व्यापारी इसको स्टेट में लेकर आ रहे थे, जिसको आगे सेल किया जाना था। सर ये गाड़ी कहाँ से आ रही है, जिस कहाँ जा रही है? देखिए, ये गाड़ी स्मगलिंग की जब होती है तो उसको ये नहीं पता चल सकता कहाँ जा रही है, लेकिन हाँ, पंजाब से ओरिजिन था इसका, तो उसके बिल से ये क्लियर नहीं हो पाया कि ये गाड़ी कहाँ जा रही है। तो इसमें और क्या क्या मटेरियल इसमें लोडेड था गाड़ी, किस प्रकार इसको हाइड आउट किया गया था? जो डिक्लेयर्ड गुड्स जो इसमें थी वो पोटैटो था। तो आलू की बड़ी बड़ी बोरियां सामने थी और उसके पीछे ये डब्बे छुपा के रखे गए थे। तो एक तो मैंने आपसे कहा कि इन्फॉर्मेशन शेयरिंग होती है हमारी, उससे हमें बहुत सारी इनपुट्स मिल जाती हैं पहले ही। दूसरा, जब ये गाड़ी हमारे यहाँ वे ब्रिज पे आई है तो उसका वेट, डिक्लेयर्ड वेट और जो उसका एक्चुअल वेट निकला उसमें बहुत बड़ा वेरिएशन आया, इसलिए ये गाड़ी चेक पे लगा दी गई। और जैसे ही ड्राइवर को शक हुआ कि मैं पकड़ा गया तो वो अंधेरे का फ़ायदा उठा के भाग गया, लेकिन फिर भी उस गाड़ी में एक कंडक्टर था जो एक्चुअली उस गाड़ी का मालिक था, वो हमारी पकड़ में आ गया, पुलिस की गिरफ्त में है। तो फर्दर इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, देखते हैं ये गाड़ी कहाँ से आ रही है, कहाँ जा रही है और इसमें और कौन लोग इन्वॉल्व हैं। हम देखते हैं कि नारकोटिक्स की एक बिग कंसाइनमेंट पहले भी पकड़ी थी, जिसमें बुक्की वगैरह जो थी, ओपीएम स्टॉक पाउडर था। तो लाइकली एक और जो कंसाइनमेंट है, तो क्या देखते हैं कि जो इंटर स्टेट स्मगलिंग्स है जैसे नारकोटिक्स की है, किस प्रकार हो रही है और आप लोग किस प्रकार इस पर पूरा जो है चेक लगा रहे हैं? देखिए, इसमें बहुत सारे एंगल हो सकते हैं। नारकोटिक्स का स्टेट से बाहर जाना, उसके बहुत सारे एंगल हो सकते हैं। वो कहाँ से आ रहा है, कहाँ जा रहा है, पैसा कहाँ से आ रहा है, ड्रग्स कहाँ से आ रहे हैं और पैसा वापस कहाँ जा रहा है, इसमें बहुत सारे एंगल्स हो सकते हैं। उसमें पुलिस की इन्वेस्टिगेशन के बाद ये सामने आ सकता है कि क्या हो रहा है। बाहर से यहाँ आना, इसमें ये देखा गया है कि आज के नौजवान नशे की गिरफ्त में हैं, तो अलग अलग तरीके से वो नशे करते हैं और अलग अलग तरीके से ये नशे के सौदागर उनको ये नशे का सामान प्रोवाइड करने की कोशिश करते हैं। उसमें से ही आप समझिए कभी कुछ आता है, कभी कुछ आता है। तो ये कोरेक्स जो है, या जो ये कोडिन फॉस्फेट नाम का ड्रग है, ये एक बहुत ही आसान तरीका हो जाता है। जब ये रिटेलर के पास पहुंच जाता है उसके बाद इसकी सेल आसान हो जाती है। लेकिन इतना बड़ा कंसाइनमेंट किसी को नहीं मिल सकता। एक CNF एजेंट को भी 10 पैकेट से ज़्यादा नहीं मिलता, जबकि ये 15,600 शीशी जो 120 पैकेट थे, ये कहाँ से मिली उनको? तो सर, इसे कितनी कीमत होगी लगभग? देखिए, कीमत तो अगर उसका MRP देखें तो नॉर्मल है, 118 उस पर MRP लिखा हुआ है। लेकिन जब ये एज ए ड्रग बिकता है, जब ये नशे की चीज़ बिकती है, तो इसकी कीमत मार्केट में 300 से 500 के बीच में आज की डेट में है, जो हमारा अंदाज़ा है। तो मतलब इसकी जो वैल्यूज़ होगी, जो टोटल वैल्यूज है जी, कोई 50 लाख के करीब इसकी वैल्यू है जी, अगर एज ए ड्रग ऐसे नशे की चीज़ बेचें। दवाई तो इतनी ज़्यादा महंगी नहीं है जी। तो फर्दर इन्वेस्टिगेशन इज गोइंग ऑन? जी, ये पुलिस ने केस रजिस्टर कर लिया है। तो आगे की इन्वेस्टिगेशंस क्या होंगी, इनका क्या मोडस ऑपरेंडी है पुलिस का, वो आपको बताएंगे SHO साहब। थैंक यू सर। SHO साहब बताएंगे। फिर बैठना पड़ेगा नीचे मेरे को। सर बताएंगे इसमें से कितने लोगों को अभी तक हिरासत में लिया गया है? अभी तक इसमें हमने एक जो कि ओनर है ट्रक का, कुलदीप सिंह, उसको हमने हिरासत में लिया है और उससे सस्टेन प्रोसेसिंग चल रही है। तो सुपरविज़न रहता है, हमारे सीनियर ऑफिसर भी उसमें अच्छे तरीके से सुपरवाइज करते रहते हैं इस तरीके के टेक्निकल केसेस को। और हम लोग जो है उसमें जल्द ही जो दूसरा ड्राइवर है और भी वो पीछे के तार और आगे कहाँ लेके जा रहे थे, ये पूरा वो एंगल जो है वो वेरीफाई कर रहे हैं और बहुत जल्द हम इस नेक्सस को जो है ब्रेक करेंगे।
ये हम होपफुल है इसके लिए। क्या देखते हैं कि जिसमें एक डिफरेंट टाइप का मोडस ऑपरेंडी उन्होंने अडॉप्ट किया कि वेजिटेबल की हिट आड़ में इसको सब जो पूरा था हाइड आउट किया गया, उसके बाद इसको लेने की उनकी जो कोशिश थी, लेकिन जिसको आपने अटैम्प्ट को फॉलो किया, तो क्या देखते हैं इस प्रकार की इन पास्ट में या इन फ्यूचर में भी कुछ ऐसी एक्टिविटी उसके ऊपर चेक लगाएंगे? क्रिमिनल हमेशा कुछ ना कुछ नया करता रहेगा और हमें उनसे एक स्टेप आगे रहना पड़ेगा। जैसे वो सोचते हैं उसी से हम आगे चलेंगे तो तभी हम उनको पकड़ पाते हैं। ये पहले भी होता रहा है और आगे भी होता रहेगा। और रही बात जो ड्रग्स को पकड़ने का, उसमें हमारा जो जॉइंट टीम एफर्ट चल रहा है तो उसमें बहुत तेज़ी आई। आपने भी देखा होगा कि पिछले 18 दिन में हमने 2600 किलो बुकी और साथ में 15,600 बॉटल जो है मैक्स कॉफ टी की पकड़ी है। तो ये एक उस तरीके का जो, जैसा कि डीसी एक्साइज साहब ने बताया और हमारे एसएसपी श्री श्रीधर पाटिल साहब, जो भी एक जॉइंट टीम एफर्ट के तौर पे हम लोग जो काम कर रहे हैं, उसी के तहत हम लोग जो है आने वाले टाइम पे भी काफ़ी नकेल कसने वाले हैं। और आपको अश्योर करते हैं कि जैसे जम्मू कश्मीर में सरकार ने और MHA की तरफ से जो ऑर्डर हैं, उसके तहत हमारी सरकार और हमारे पुलिस डिपार्टमेंट ने इस पर काफ़ी वर्कआउट कर रहे हैं। और हम लोग जो हैं हर तरफ, चाहे वो जम्मू है या कठुआ है, कठुआ पुलिस है या पूरी JNK पुलिस है, वो इस पर काफ़ी ज़्यादा हम लोगों ने नारकोटिक्स को पकड़ा है और आगे भी पकड़ेंगे। तो क्या लगता है इसको कश्मीर में ट्रांसपोर्ट किया जा रहा था आगे का जम्मू तक की सीमा था? अभी तक की जो इन्वेस्टिगेशन में जो सामने आ रहा है वो यही लग रहा था कि ये कश्मीर में लेके जा रहे थे जी। हाँ। तो यानी कश्मीर के युवाओं को भी इस नशे में डालने की कोशिश की जा रही, जैसे जम्मू के युवाओं को पहले ख़राब करने की एक कोशिश थी लोगों की। बिल्कुल वैसा हो रहा है। कश्मीर में भी काफ़ी नारकोटिक्स के केसेस जो हैं वो अंडर इन्वेस्टिगेशन है, जहाँ पकड़े जा रहे हैं, नारकोटिक्स पकड़ा जा रहा है डिफरेंट टाइप्स का। तो अब ये जो है ये आहिस्ता आहिस्ता पाँव पसारता जा रहा है। लेकिन उसी के चलते JNK पुलिस जो है वो विद द हेल्प ऑफ अदर डिपार्टमेंट्स जो है हम लोग जो है काम कर रहे हैं और काफ़ी नारकोटिक्स हमने पिछले 1-1.5 साल में काफ़ी पकड़ा है और इस पर और भी काम करेंगे। थैंक यू सर।